आओ यार, अपने कान में ईयरफोन्स डाल लो। क्या डाल भी लिए? बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा सालो। खैर शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी के। हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं पार्टनर्स ऑफ ब्लॉगिंग में? तो आप सबको उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो आज का ब्लॉग हम जा रहे हैं ज़रा हरिपुर, सामान वगैरह भी लेना है, बाइक की सर्विस भी करानी है। तो अब मिलते हैं आशिक के पास जाकर, तो बाकी हिसाब किताब वहाँ से देखेंगे। तो गर्मी बहुत है गर्मी। अरे कहना क्या चाहते हो? आए गए फाइनली आशिक के घर के पास, तो पहुंच जाए हैं बाहर। अब अंदर गया हुआ 10 मरतबा बाहर आया, 10 मरतबा अंदर गया, वापस आया तो फिर दोबारा उससे हेलो हाय करवाते हैं। हाँ जी भाई, आए गए ये आपने यहाँ पे मोटरसाइकिल खिला रहा है। अब ये वाला खड़खड़े है आपका। हाँ ना, अभी काफ़ी सारा काम वगैरह करवाना है। भाई से बात की, भाई कहते हैं कम से कम 2 घंटे लगेंगे। हमने हरिपुर शॉपिंग के लिए जाना है, वो अब जाते हैं लोकली। तो कैसा मूड होगा आशिक? क्या बात है जी, एक्टिंग की बादशाह कसम से बहुत अच्छी वीडियो बनाई है। सही जिसे को ना बहुत गुड हो गया जी। फाइनली हम बाज़ार में पहुंचे हैं। बाइक खड़ी करने के बाद हम लोकल गाड़ी पे बैठे थे, है ना। फिर ये जलालत का मूड है, थोड़ी सी जलालत काट। हाँ, तो गर्मी का मौसम पसीना हुए हो गए। गर्मी का मौसम एंजॉय करना चाहिए। हम भी एंजॉय कर रहे हैं, आप सब भी एंजॉय करो। ये शर्टें भी नहीं हैं, तो इनकी पिक्चरें आपको बाद में भेज देंगे। तो आपको आप बाज़ार की रौनक दिखाएं ना। जनता को आप मूर्ख समझना बंद कर दीजिए। इस प्रकार की बचकाना बातें किसी के गले नहीं उतरती, लोग मजाक उड़ाते। हाय गाइस, फाइनली ईद का शॉपिंग का जो है ना वो सिलसिला हम कर चुके हैं। मुझ गर्मी है, मुझ गर्मी। मैं तो कहता हूँ शॉपिंग करने से बेहतर है ऑनलाइन ऑर्डर कर लो, वो बेहतर है। तो ईद वाला काम बहुत गर्म है। तो और क्या कुछ कहना है फरमाएंगे। अब हम आपको मिलते हैं गर्मी। अब हम आपको मिलते हैं किसी रेस्टोरेंट पे, ठीक है। हाय गाइस, जैसे कि मैं डॉक्टर हूँ, गर्मी की एंटीबायोटिक ये है तो इसलिए यूज़ किया। गर्मी चाहिए या खरीद बचने, गर्मी की एंटीबायोटिक है, ठीक है। चलो भाई, तो खुदा दा वास्ता साडी जान छाड़ दिओ। पुज्जे दी 4 दिन जिंदगी बची है, नैन असीं तुहानू बड़ा तुहानू बदवावां दे के तुहाडी जान कट छड़ी है। देखें हाज़रीन, इसके सामने खाना है, इसको ब्लॉग का भूल जाता। मुझे याद था, मैंने अब खाना खा रहा हूँ। देखो मैं ब्लॉग बना रहा हूँ। लकड़ खाने के बाद फजूल काम नहीं करते थे भाई। मैंने कितनी बार आपको इसलिए गाइस फाइनली मैं खा चुका हूँ, मगर बच्चा अभी भी लगा हुआ है चूल चाल में। तो जल्दी जल्दी खाना, आराम आराम से आजमा, ठीक होता है यार। तो बाकी आखिरी बात जो है ना वो एक ही है, हाई गर्मी। हम दोबारा ये पीछे आप शॉप देख रहे हैं, यहाँ पे आए हैं हरिपुर से सारी शॉपिंग करके, मगर अभी तक बाइक का काम ख़त्म नहीं हुआ। तो शेर कहते हैं आप फिरो टुरो, आप रोड नापो कितना लंबे हैं आप। वैसे धूप पे, मगर धूप गर्मी के साथ साथ हवा भी है, कुछ मौसम स्टेबल लग रहा है। अब हम जा रहे हैं कुछ ना कुछ ढूंढने सुधारने। क्या क्या खिलाना पसंद फरमाएंगे? बोतल भाई आप बोतल पिला दें मुझे। ठीक है, मैं अपने हाथ से पिलाऊंगा, पैसे तू दे देना। पैसे नहीं है, पैसे तो नहीं है। हाय गाइस, फाइनली यहाँ पे हम आए हैं। तो ये बोतल बच्चे ने दिल पे अपने वो पथोरा 180 रुपया लगाया है। मतलब ज़्यादा सफर नहीं होना, क्या पता है 200 गाइस फाइनली गर्मी बहुत थी, इसको छोड़ने के लिए इसके घर में आया हूँ। ये ज़बरदस्ती अब खिला रहा है। मेरा मूड ज़रा सा भी नहीं है, तो गर्मी बहुत है। ये भी वीडियो में बहुत है, सारी ही खाएगा देख लेना। तो नहीं, मेरे वाक़ई मूड नहीं, अब मुझे नींद आई हुई है। चल, जिंदगी हो तो ऐसी हो, जिंदा तो झांट के बाल भी है।